दादी और बंदर जंगल में लकड़ियां काटने जाते हैं। दादी लकड़ियां काटकर उन्हें बंदर की पीठ पर रख देती हैं। फिर दादी और बंदर मिलकर लकड़ियां घर लाते हैं। दादी उन्हीं लकड़ियों से एक ट्रेन की पटरी पर सुंदर घर बनाना शुरू करती हैं। धीरे धीरे दादी का घर बन जाता है। एक दिन दादी और बंदर सब्जियां खरीदने बाजार जाते हैं। इसी बीच एक तेज ट्रेन आकर उस पटरी पर बने घर से टकरा जाती है। घर टूटकर बिखर जाता है। जब दादी और बंदर बाजार से लौटते हैं तो अपने टूटे हुए घर को देखकर बहुत रोते हैं, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।